फिर से देखिए दिल को छू लेने वाली कहानियाँ हर सोमवार से शुक्रवार शाम 6:30 से लेकर रात 10 बजे तक। Daisy, is that yummy? लम्हे पर You're a very spoiled girl. Mommy loves you. तुमसे सबसे बड़ी शिकायत क्या थी कि तुम कभी फैसला नहीं लेती, मगर आज तुमने वो शिकायत भी दूर कर दी। बहुत दुख हुआ तुम्हारे इस फैसले से, मगर खुशी भी हुई क्योंकि तुम वो करने जा रही हो जो तुम चाहती हो। मैं खुश हूँ क्योंकि तुम खुश हो सको। Oh, let me pick it up for you. There you go. Easier for you to grab. Isn't that nice? Good girl. A good girl. कुछ तो चटपटा मसाला मिलता है इस घर की खिल्ली उड़ाने के लिए। एक बेटी घर से भाग गई और दूसरी ने परिवार की इज्जत को थूक कर अपने हाथों अपनी डोली उठाई। खैर दिखती सीधी है पर है बड़ी चंड सलोनी दी मेरी तरह। भला राजकुमार को छोड़कर कौन एक गवैये से शादी करता है? बुढ़ापे तक मुंबई की गलियों में भटकती रही। मील कॉफी, मील I'm sorry, मैंने तुम्हें यूं ही बहुत भला बुरा कहा। गलती मेरी है, मैं तुम्हें ठीक तरह से समझ नहीं पाई। आज तक मैं खुद अपने आप को समझ नहीं पाया, तो तुम्हें क्या दोष दूं? Beautiful. You beautiful girl. हमारी फीलिंग्स को तुम्हें मुझसे माफी मांगने की कोई जरूरत नहीं रहेगी। इनफैक्ट मैं तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ जो तुमने मुझे आईना दिखाया, सच्चाई का सामना करवाया।